हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों। नमस्कार। आज आपके लिए हम लेके आए हैं जीएस का पार्ट 6। समय ना बर्बाद करते हुए अब हम आगे बढ़ते हैं। देखते हैं आधुनिक भारत में हिंदू धर्म में पहला सुधार आंदोलन कौन सा था? कौन सा था वो? ब्रह्म समाज। कौन सा था? ऑप्शन ए ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज का क्या उद्देश्य था? ऑप्शन है हिंदू धर्म की बुराइयों का प्रहार करना, एकेश्वरवाद का प्रचार करना। तो ब्रह्म समाज का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन ए और बी दोनों थे। कौन से थे? ऑप्शन ए और बी दोनों। हिंदू धर्म में बुराइयों को मिटाना चाहते थे और एकेश्वरवाद का प्रचार करने चाहते थे। ठीक है। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। ब्रह्म समाज का विरोधी संगठन कौन था जिसने सती प्रथा समेत अन्य सुधारों का विरोध करना शुरू सुधारों का विरोध करना था? वो कौन सा था? धर्म सभा। कौन सी थी? धर्म सभा थी। ब्रह्म समाज का विरोधी संगठन कौन था? वो धर्म समाज था। ठीक है। आगे देखते हैं चौथा क्वेश्चन। धर्म सभा धर्म सभा के संस्थापक कौन थे? तो धर्म सभा के संस्थापक थे राधाकांत देव। कौन थे? राधाकांत देव। ऑप्शन ए। वर्ष 1829 में सती प्रथा का उन्मूलन करने किसके द्वारा किया गया था? तो जो सती प्रथा का उन्मूलन था वो किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड विलियम बेंटिक। और इनमें भारत के समाज सुधारक इनके साथ थे। वो कौन थे? राजा राममोहन राय इनके साथ थे। ये अंग्रेजी ब्रिटिश हुकूमत के उस टाइम के गवर्नर जनरल थे। स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? आपको पता होगा। ये नरेंद्र नाथ दत्त था। क्या नाम था? नरेंद्र नाथ दत्त। स्वामी विवेकानंद का जन्म कहाँ हुआ था? कलकत्ता में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? कलकत्ता, जो कि आज के पश्चिम बंगाल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुख्यतः किसके प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ था? जैसा कि हमने बताया आपको कि राजा राम मोहन राय भारतीय समाज सुधारक थे जिनके प्रयासों से ये हमारा सती प्रथा का खात्मा हुआ। ये एक बहुत बुराई हमारे समाज में फैली हुई थी। अलीगढ़ में स्थित मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को किसने स्थापित किया था? किसने स्थापित किया था? सैयद अहमद खां। किसने किया था? सैयद अहमद खां, जिसे अभी एएमयू के नाम से जानते हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। ये कब? 1875 में इसका क्या किया गया था? गठन किया गया था। आर्य समाज किसके विरुद्ध थे? आर्य जो समाज के लोग थे या उनके सदस्य थे, वो किसके विरुद्ध थे? धार्मिक अनुष्ठान एवं मूर्ति पूजा। वो धार्मिक अनुष्ठान जो बलि देना, मूर्ति पूजा करना, ये इनके विरुद्ध थे। इनके विरुद्ध थे। ठीक है। ऑप्शन बी। आगे देखते हैं। 10वां क्वेश्चन क्या है? 10वां क्वेश्चन है युवा बंगाल आंदोलन युवा बंगाल आंदोलन मूवमेंट के नेता कौन थे? तो मूवमेंट के नेता कौन थे? हेनरी विवियन डेरोजियो। हेनरी विवियन डेरोजियो थे। कौन थे? हेनरी विवियन डेरोजियो, जो युवा बंगाल आंदोलन के नेता थे, वो थे ये। थियोसोफिकल सोसाइटी ने भारत में कब और कहाँ अपना मुख्य कार्यालय स्थापित किया? मुख्य कार्यालय स्थापित कहाँ किया? वो अड़ियार में स्थापित किया था। कहाँ किया था? अड़ियार, 1882 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 12। किसी समय महात्मा गांधी के सहयोगी रह चुके पर उनसे अलग होकर एक आमूल परिवर्तनवादी आंदोलन जिसका नाम आत्मसम्मान आंदोलन था, चलाने वाले कौन थे? इसका सीधा सा क्वेश्चन है, आत्मसम्मान आंदोलन चलाने वाले नेता कौन थे? तो वो नेता कौन थे? ईवी रामास्वामी नायकर। ईवी रामास्वामी नायकर। देखते हैं क्वेश्चन। 13वां क्वेश्चन है 19वीं शताब्दी में ज्योतिबा फुले ने सत्य शोधक समाज के क्या प्रयास किए थे? क्या प्रयास किए थे वो बताते हैं। दम्भी दम्भी ब्राह्मणों, ऑप्शन ए है इसका सही। वो क्या है? दम्भी ब्राह्मणों के खिलाफ और तथा उनके अवसरवादी धर्म ग्रंथों से नीची जातियों की रक्षा की थी। क्या की थी? नीची जातियों की रक्षा की थी। सत्य शोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने की थी। और उनका प्रयास क्या था? दम्भी ब्राह्मणों तथा उनके अवसरवादी धर्म ग्रंथों से नीची जातियों की रक्षा करना। ठीक है। आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? 1873 ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? तो सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फुले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन। किसी धर्म सुधारक की
मृत्यु भारत से बाहर हुई थी? किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत से बाहर हुई थी? तो वो है राजा राम मोहन राय। कहाँ हुई थी? राजा राम मोहन रॉय की जो मृत्यु हुई थी वो भारत से बाहर हुई थी, लंदन में हुई थी। कहाँ हुई थी? ब्रिटिश में हुई थी। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक हैं दयानंद सरस्वती। कौन है? दयानंद सरस्वती। कौन है? दयानंद सरस्वती। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? ये आपको पता होगा, स्वामी विवेकानंद ने की थी। इनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था। अगला क्वेश्चन है, वहाबी आंदोलन के मुख्य केंद्र कौन सा था? जो वहाबी आंदोलन था उसका मुख्य केंद्र कहाँ था? तो उसका मुख्य केंद्र था पटना में। कहाँ था? पटना में। भारत में दास प्रथा कब अवैध और घोषित किया गया? तो 24 तो कब घोषित किया गया था? 19वां क्वेश्चन है ए 1843 ईस्वी में। 1843 ईस्वी में दास प्रथा अवैध घोषित कर दी गई थी। और आगे देखते हैं, भारत ने अंग्रेजी शिक्षा किसके द्वारा लागू की गई? तो अंग्रेजी शिक्षा किसके द्वारा लागू की गई थी? तो इसमें आपको लॉर्ड मैकाले थे, तो वो एक शिक्षा वैज्ञानिक बन के आए थे, शिक्षा विशेषज्ञ। वो किसके समय में आए थे? लॉर्ड विलियम बेंटिंक। तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय अंग्रेजी शिक्षा लागू की गई थी। आगे क्वेश्चन देखते हैं, वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, यह व्याख्या किसने की? वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है, तो ये कहा था स्वामी दयानंद द्वारा। स्वामी दयानंद ने कहा था कि वेदों में संपूर्ण सच्चाई निहित है। ये स्टेटमेंट है स्वामी दयानंद सरस्वती का। ठीक है, आगे देखते हैं, महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? तो महाराष्ट्र का सुकरात महादेव गोविंद रानाडे को कहा जाता है। महादेव रानाडे को कहा जाता है। स्वामी विवेकानंद किस स्थान पर हुए धार्मिक सम्मेलन में प्रसिद्ध हुए? तो वो कौन सा सम्मेलन था? 1893 का शिकागो सम्मेलन। कब हुआ था? शिकागो सम्मेलन में ये फेमस हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजा राममोहन राय ने अपने असाधारण कार्य की खातिर भारतीय इतिहास में अपनी पहचान बनाई। उनका मुख्य काम इस दिशा में था। तो उनका मुख्य काम किस दिशा में था? तो सबसे पहले तो क्या था? वो समाज सुधारक थे। बोले जाते हैं समाज सुधारक राजा राममोहन राय। तो वो क्या करते थे? समाज सुधार। उनका ये बी ऑप्शन सही होगा। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी विद्यालय की स्थापना किसने की? सर सैयद अहमद खान। क्वेश्चन रिपीट हो गया है, इसके लिए माफी चाहूंगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसे आधुनिक भारत का जनक माना जाता है? आधुनिक भारत का जनक किसको माना जाता है? राजा राममोहन राय को ये आधुनिक भारत के जनक माने जाते हैं। राजा राममोहन राय किससे संबंधित नहीं है? तो आपको बता दें, राजा राममोहन राय सती प्रथा से संबंधित हैं, संस्कृत शिक्षा से, अंग्रेजी शिक्षा से, लेकिन ये सिर्फ एक चीज से संबंधित नहीं है, संस्कृत शिक्षा से संबंधित नहीं है। विधवा पुनर्विवाह से ये संबंधित हैं, संस्कृत शिक्षा से इनका कोई संबंध नहीं है। ये अंग्रेजी शिक्षा से संबंधित हैं, विधवा पुनर्विवाह से संबंधित हैं और सती प्रथा से भी संबंधित हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं, कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल निम्नलिखित में से किसके लिए समर्पित है? आपको बता दें, कन्याकुमारी है वो प्रसिद्धि है स्वामी विवेकानंद की। वहां स्वामी विवेकानंद की समाधि स्थल भी है। और आपको बता दें, जो कन्याकुमारी में स्वामी विवेकानंद से संबंधित है, ये आपको देख के ही पता लगाना चाहिए कि स्वामी विवेकानंद का कन्याकुमारी संबंधित है, जो तमिलनाडु में है। ठीक है, और पता होगा तमिलनाडु की राजधानी कहाँ है? चेन्नई। ठीक है, और ये एक कोस्टल राज्य है जो भारत का दक्षिणतम राज्य है। राजा राममोहन राय का जन्म कहाँ हुआ था? राजा राममोहन राय का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये राधानगर, राजा राधानगर, बर्दवान जिला, तो राधानगर में हुआ था। कहाँ हुआ था? राधानगर। आपको ध्यान रखो, राजा राधा याद हो जाएगा। संवाद कौमुदी पत्र के संपादक कौन थे? संवाद कौमुदी जो पत्र है उसके कौन थे? राजा राममोहन राय। तो आपको राजा राममोहन राय से कितने क्वेश्चन मिल रहे हैं? तो आप आज का टॉपिक था राजा राममोहन राय से, समझो ये आपका कंप्लीट हो गया। आगे देखते हैं, ब्रह्म समाज का प्रारंभिक नाम क्या था? ब्रह्म समाज का प्रारंभिक नाम क्या था? ये बहुत अच्छा ही क्वेश्चन है। इसका नाम था ब्रह्म सभा या आत्मीय सभा, दोनों ही नाम थे। तो ऑप्शन सी सही होगा, ऑप्शन सी सही होगा। तत्वरंजनी सभा के जो और तत्वबोधिनी सभा या तत्वबोधिनी पत्रिका से संबंधित हैं देवेंद्रनाथ टैगोर। कौन है? देवेंद्रनाथ टैगोर। देवेंद्रनाथ टैगोर तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक थे, तत्वबोधिनी पत्रिका निकालते थे। तो ये
इनसे संबंधित हैं। राजा राम मोहन राय से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उन्होंने विधवा विवाह का समर्थन किया, उन्होंने सती प्रथा के उन्मूलन में जोरदार समर्थन किया, अंग्रेजी शिक्षा के परिवर्तन किए। तो आपको बता दें कि उनमें से, अब इनमें से क्या है, कथनों पर विचार किए, उसके चारों कथन हैं, ये तीनों कथन उनसे मिलते हैं, पहला भी, दूसरा भी, तीसरा भी। क्या करते हैं, तीसरा। तो इनमें से कौन सा हो जाएगा, डी। आंसर कौन सा हो जाएगा, डी, मतलब तीनों ही सही है। अब आगे बढ़ते हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो मूल नाम क्या था, दयाशंकर। क्या नाम था, दया नहीं सॉरी, मूल शंकर नाम था। क्या नाम था, स्वामी दयानंद का नाम मूल शंकर नाम था। क्या नाम था, मूल शंकर। मूल नाम पूछा तो नाम कौन सा हो गया, मूल शंकर। भारत में 19वीं शताब्दी का पुनर्जागरण निम्नलिखित में से किस वर्ग तक सीमित था? जो पुनर्जागरण था वो किस उच्च मध्य वर्ग तक सीमित था? 19वीं शताब्दी का पुनर्जागरण निम्नलिखित में से किस वर्ग से संबंधित था या सीमित था, किस वर्ग तक सीमित था? उच्च माध्यमिक वर्ग तक। प्रार्थना समाज की स्थापना किसकी प्रेरणा के फलस्वरूप हुई थी? प्रार्थना समाज की स्थापना केशव चंद्र सेन ने की थी। किसने की थी? केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से हुई थी। ठीक है, आगे क्वेश्चन देखते हैं। राजा राममोहन राय के इंग्लैंड जाने के पश्चात किसने ब्रह्म समाज की बागडोर संभाली थी? किसने ब्रह्मडोर की बागडोर संभाली थी? तो वो कौन थे? उनका नाम है रामचंद्र विद्यावागीश। रामचंद्र विद्यावागीश ने बागडोर संभाली थी। राजा राममोहन राय और डेविड हेयर निम्नलिखित में से किसकी स्थापना से जुड़े हैं? तो राजा राममोहन राय ने एक कॉलेज की स्थापना करी थी और उनके साथ उनका साथ दिया था डेविड हेयर ने। तो वो हिंदू कॉलेज थी। कौन सी कॉलेज थी? हिंदू कॉलेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1815 में निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता में आत्मीय सभा की स्थापना की? तो आत्मीय सभा की स्थापना किसने करी थी? ये 49 क्वेश्चन है। राजा राममोहन राय ने। आत्मीय सभा किससे संबंधित है? राजा राममोहन राय से। ठीक है, तो राजा राममोहन राय ने इसकी स्थापना करी थी। आगे देखते हैं। इनको सुमेलित कीजिए। ये क्वेश्चन आप करके बताएंगे हमें। तो सुमेलित कैसे करना है? ब्रह्म समाज की स्थापना किसने करी थी? आपको पता है 1828 में राजा राममोहन राय। वेरी गुड, ये ठीक हो गया। अब हम देखते हैं कि आदि समाज 1866 में किसने की थी? आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने करी थी? तो ये करी थी देवेंद्रनाथ टैगोर ने। ब्रह्म समाज की स्थापना, जो भारतीय ब्रह्म समाज था, 1866 में केशव चंद्र सेन ने की थी। और साधारण ब्रह्म समाज 1878 में आया था, आनंद मोहन बोस ने की थी। तो ये ब्रह्म समाज के क्वेश्चन है, ध्यान रखो। ब्रह्म समाज सिंपल वाला जिसमें कुछ नहीं जुड़ा है वो राजा राममोहन राय ने। तो ये चीज देखने वाली होती है। ठीक है, आज के लिए ये वीडियो था हमारा। इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।